देगा उसको चौपाटी में। दोनों को साथ में आप खिलाओ ना प्लीज, दोनों को साथ में खिलाइए आप केक है ना, दोनों को साथ में खिलाइए, एक साथ में, एक साथ। बेटा आप दोनों खिलाओ। ए दादा सिक्योरिटी दादा, सिक्योरिटी थोड़ा पीछे पीछे। राज साथ में खिलाइए, साथ में लुकिया मतलब नहीं। अरे सर अभी पाजी सोलो आप लोगों को गाना गाना चाहिए। गाना तो गाएंगे। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू पाजी, हैप्पी बर्थडे टू यू, आई लव यू। सर सोलो आपका सोलो केक के साथ। सर केक हाथ में उठाओ, जी का नहीं सर, ये वाला उठाइए सर, जी का नहीं वो फायर। सर इधर क्या बात है, कड़क अभी वो भी। हाँ 525 क्या बात है वो। पीछे वाले आगे सर पीछे से क्लियर हो जाओ ना, पीछे से क्लियर प्लीज। दादा सिक्योरिटी दादा, ए भाई सिक्योरिटी आ रहा ए सिक्योरिटी बाटे ना जरा। सर रुको। हां चलो। अरे कौन है सुन रहा है, बोलना बोलो। सर अभी आप इधर आइए, आप इधर आइए और वहाँ से कोई फोटो निकालेगा। आने दो ना सर। इस तरह सनी देओल ने बनाया अपना 66वां जन्मदिन अपने बेटे करण और राजवीर देओल के साथ। आइए देखिए।